रख दो रख दो। हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। और आज हम आए अपने खेतों पर। आज हम देखेंगे कि हमारा जो ट्रैक्टर है पावर ट्रैक 4x4 तो आज हैरो पे खींचेंगे। 14 डिस्क की हैरो है, कैसा परफॉर्म करता है तो आपको बताएंगे वीडियो। पावर ट्रैक पावर ट्रैक 4x4 की पूरी पावर आज यहाँ दोनों लीवर नीचे करके। हैरो पे 14 डिस्क की हैरो पे। और अभी आपको दिखाएंगे दोनों लीवर नीचे ही हैं। मिट्टी के कट्टे भी रखे हुए हैं इसमें। लोड पे चल रहा है ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को और थोड़ा गीला भी खेत है। ट्रैक्टर आज पूरी जान पता पड़ जाएगी ट्रैक्टर में कितनी जान है। दोनों लीवर डाउन नीचे। दे दो, दबा के रेस दो। हाँ, दबा के रेस दे रहे हैं। चलो चलो। हीट देख लो कितना हो रहा है लोड पे। पावर ट्रैक 4x4 कौन सा जा रहा हो? 35 हॉर्स पावर हैरो पे पूरी पावर लगा रहा है ट्रैक्टर। के ऊपर लोड पे है, थोड़ा गीला भी खेत है।